तेज बारिश हो रही है। सड़क पर बाढ़ जैसा हाल है। बिल्ली इंसान जैसे कपड़े पहनकर छतरी लेकर निकलती है। छतरी छोटी है, लेकिन दूध की थैली सिर पर रखकर संभालती है। अचानक तेज पानी का बहाव आता है। बिल्ली तैरने लगती है, कभी दूध बचाती, कभी खुद को। बीच में एक टायर पर बैठकर ऐसे हाथ हिलाती है जैसे बोट चला रही हो। किसी तरह घर पहुंचती है। भीगी हुई दूध की थैली टेबल पर रख देती है, फिर कैमरे की तरफ देखती है और जोर से रोने लगती है।